नेचर ऑफ ए बुल रन। एक बुल रन की क्या नेचर होती है जब स्टॉक मार्केट में बुल रन फेज चल रहा होता है, तो उस पर्टिकुलर अरसे में जो स्टॉक्स हैं वो किस तरह का बिहेवियर रिफ्लेक्ट करते हैं और कैसे वो सपोर्ट करते हैं बुल रन को। तो देखिए, अगर हम कैटेगराइज करें स्टॉक मार्केट के डिफरेंट कंपनीज को, तो हम तीन तरह की कंपनीज जो हैं वो आइडेंटिफाई कर सकते हैं। एक लार्ज कैप जो कैटेगरी ए की कंपनी होगी, एक मिड कैप जो कैटेगरी बी की कंपनी होगी, और एक स्मॉल कैप जो कैटेगरी सी की कंपनी होगी। तो ये तीनों कैटेगरीज की कंपनी जब बुल रन फेज स्टार्ट होता है तो इनका बिहेवियर जो है वो डिफरेंट होता है। हम कोई एक पर्टिकुलर लेट से सेक्टर उठाते हैं, लेट से हम कहते हैं कि सीमेंट सेक्टर में जब बुल रन का आगाज हुआ तो बिहेवियर क्या था। तो देखें, बुल रन का जब आगाज हुआ सीमेंट सेक्टर में, तो जैसे मैंने आपको बताया कि कैटेगरी ए की जो कंपनीज थी ना, उन्होंने सबसे ज़्यादा और बेहतर और जल्दी परफॉर्म करना शुरू किया। और जब उनकी परफॉर्मेंस ऑब्वियस सी बात है चार्ट्स पे नज़र आना शुरू हुई, तो उसने क्या किया, सबसे पहला काम, उसने इंडेक्स को अपने प्रीवियस लेवल से उठा के एक नए लेवल पे लेके आ गए, क्योंकि उनका जो वेट था सेक्टर में और इंडेक्स में हैवी था। तो उस हैवी वेट स्टॉक की परफॉर्मेंस की वजह से इंडेक्स पे एक पॉजिटिव इम्पैक्ट आया। अब जब कैटेगरी ए की कंपनी अपना एक इनिशियल बुल रन का फेज़ है उसको स्टार्ट कर चुकी होगी, तो उसके बाद उसने थोड़ा सा रेस्टिंग पीरियड गुजारना है, और उसके बाद उसी सेक्टर की कैटेगरी बी की कंपनी वो अपनी परफॉर्मेंस स्टार्ट करेगी। तो कैटेगरी बी में जो कंपनीज आएंगी, जो मिड कैप स्टॉक्स होंगे, वो परफॉर्म करना शुरू करेंगे, और वो जो उनकी जो वैल्यूएशन है वो लार्ज कैप स्टॉक के आसपास कहीं पहुंच जाएगी। फिर वो अपने करेक्शन के फेज़ में दाखिल होंगे और ज्वाइन करेंगे लार्ज कैप स्टॉक के करेक्शन के फेज़ को। और आखिर में फिर क्या होगा बुल रन में, जो स्मॉल कैप्स कंपनी है वो अपना बुल रन स्टार्ट करेंगी, और वो पहुंचेंगी मिड कैप स्टॉक के टॉप के आसपास कहीं। तो आपको लगेगा कि अब तो सारे स्टॉक्स चल चुके हैं, अब मज़ीद स्टॉक्स ने क्या चलना है। तो जब आपको ये लगना शुरू हो जाए कि लार्ज कैप भी चल चुका है, मिड कैप भी चल चुका है, स्मॉल कैप ने भी अच्छी परफॉर्मेंस दे दी है, तो उसके बाद क्या होता है, उसके बाद दोबारा फिर फेज़ वही स्टार्ट होता है कि फिर लार्ज कैप चलना शुरू होता है, मिड कैप थोड़ा वेट करता है, स्मॉल कैप में करेक्शन आती है। तो इस तरह बुल रन चलता रहता है। यानी लार्ज कैप सबसे पहले चलेंगे, उसके बाद मिड कैप, पहले उसके बाद मिड कैप चलेंगे, और आखिर में स्मॉल कैप चलेंगे। एक और इम्पोर्टेंट चीज़ भी होगी इस बुल रन फेज में कि काफ़ी सारी जो लार्ज कैप कंपनीज हैं वो मिड कैप कंपनी बनेंगी, और नए जो डायमंड्स हैं उस सेक्टर के वो सामने आएंगे। नए जो लार्ज कैप स्टॉक्स हैं जो मिड कैप थे पहले, और जिन्होंने पिछले मायूसी के दौर में भी बहुत अच्छा परफॉर्म किया हुआ होता है, वो अब लार्ज कैप कैटेगरी में आ जाते हैं, और बहुत सारे लार्ज कैप स्टॉक मिड कैप की कैटेगरी में चले जाते हैं। इसी तरह स्मॉल कैप में भी कुछ स्टॉक्स ऐसे होंगे जो बहुत ज़्यादा प्रॉमिसिंग किस्म के रिटर्न्स देंगे, तो वो स्मॉल से मिड कैप के फेज़ में दाखिल हो जाएंगे या कैटेगरी में आ जाएंगे, और बेशुमार जो मिड कैप के स्टॉक्स हैं वो स्मॉल कैटेगरी में चले जाएंगे। तो इस तरह एक कंटिन्यूशन रहती है बुल रन की, और यही नेचर होती है बुल रन की। और बुल रन में हमें आइडेंटिफाई ये करना है, किसी भी पर्टिकुलर सेक्टर में जब हम इन्वेस्ट कर रहे हों, कि उसके जो स्मॉल कैप का बिहेवियर कैसा रहा पिछले 6 से 8 महीने में, मिड कैप ने किस तरह का परफॉर्म किया हुआ है, और लार्ज कैप अपने करेक्शन के फेज में कहाँ खड़ा है। तो इस तरह आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि आने वाले दिनों में आपने किस तरह के स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट करनी है, और कहाँ आपके रिटर्न्स जो हैं वो अच्छे हो सकते हैं। आई होप ये आज की डिस्कशन आपको पसंद आई होगी। अपने फीडबैक से हमें आगाह कीजिएगा। अल्लाह ताला आपका और हमारा हामी और नासर हो। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।